असलम क्या हाल है मेरे फ्रेंड्स का मेरे व्यूअर्स का और इसके अलावा मेरे लिसनर्स का मुझे कहते हैं मोना पातमा और आज आपके साथ हाज़िर हूँ मोनाज टिप्स के प्लेटफॉर्म पे। आज आप मेरे हाथ में बहुत ही खूबसूरत सा प्रोडक्ट देख रही हैं और ये है जी बायो कॉस्ट वालों का और ये वाइटनिंग अर्जेंट फेशियल है और बहुत अच्छा है और मैंने इसको यूज़ किया है और तभी आपके साथ शेयर करने लगी हूँ आज हम इसी पे मज़ीद बात करेंगी कि इसके अंदर क्या क्या ख़ूबियाँ हैं और क्या क्या हामियाँ हैं और साथ साथ जी इनका दावा है कि इसके अंदर वाइटनिंग भी है नरिशिंग भी है और साथ साथ मोइच्चराइजिंग भी है मज़ीद इनका ये कहना है कि ये नेचुरल हर्ब यानी कि जड़ी बूटियों से बना है पंद्रह मिनट में आप इसे यूज़ करेंगी और उसके बाद जो है वो आपकी स्किन जो है वो काफ़ी अच्छी और ग्लो करेंगी साथ साथ मज़ीद इनका कहना यह है कि इसके अंदर आलमंड हनी और कोकोनट ऑयल जो है वो मौजूद है जहाँ तक इसकी मज़ीद बात की जाए तो ये एक साशा है छोटा सा ये पैक है और आप इसे चाहें तो बाय कर सकती हैं लेकिन अगर आप बड़ा प्रोडक्ट बाय करती हैं तो आप फिर उसे जो है वो जल्दी जल्दी यूज़ कर लीजिए वरना वो ख़राब हो जाएगा साथ साथ इसकी मज़ीद बात करते हैं कि अगर इसके अंदर जो है वो पानी वगैरह जो है वो चला जाए अगर आप जो है वो बड़ा पैक लेती हैं पानी चला जाए तो फिर वो किसी हाथ जो है वो काबिल नहीं रहता सो बेहतर है कि इस तरह के छोटे छोटे साशा वगैरह आप जो है वो बाई कीजिए और इनकी प्राइस भी इतनी नहीं होती ये आपको 50 से 100 तक इजीली मिल जाते हैं आप बड़ा लें या छोटा लें ये आपकी चॉइस पे है आप ज़्यादा बंदे हैं तो ज़्यादा जो है वो यूज़ करेंगे अगर कम हैं तो कम यूज़ करेंगे उस हिसाब से आप इसे बाय कर सकती हैं मज़ीद इनका कहना यह है कि बायोकॉस अच्छा साथ साथ ये भी बताती चलूँ कि इसके अंदर जो है वो आपको पता है कि बायोकॉस के सीरम भी मिलता है और साथ साथ इसकी जो क्रीम है वाइटनिंग वाली वो भी मिलती है आप वो भी बाय कर सकती हैं मैंने उसका रिव्यू पहले से किया था वाइटनिंग कैप्सूल इसके अंदर आप डाल सकती हैं और बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा बिल्कुल ब्यूटी सलोन जैसा अब यहाँ पे इसके इंग्रेडिएंट वगैरह भी आप जो है वो अच्छे से देख सकती हैं और साथ साथ इन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि इसको थर्टी डिग्री पे रखना है और और साथ और साथ इन्होंने ये भी कहा है कि आपने इसको ड्राई जगह पे रखना है यानी कि एक्सटर्नल यूज़ के लिए है इंटरनल के लिए नहीं है मतलब आप इसको खा पी नहीं सकते आप इसको जस्ट अपनी स्किन पे अप्लाई करेंगी और उसके बाद जो है वो वाइटनिंग वाइटनिंग इफेक्ट आएगा तो आई होप सो आपको बहुत अच्छा लगेगा यहाँ पे इसका थोड़ा सा तरीका इस्तेमाल जो है वो पढ़ लेते हैं इन्होंने कहा है कि ये एक मकम्मल फेशियल है बायोकास्ट वाइटनिंग अर्जेंट फेशियल पैक कुदरती जड़ी बूटियों से बना है स्किन को ज़्यादा अरसा के लिए नरमो मलायम तर तंदरुस्त तरोताज़ा सफ़ेद और ख़ूबसूरत बनाता है बायोकास वाइटिंग अर्जेंट फेशियल को चेहरे गर्दन पर लगाएं गीले हाथों से पाँच मिनट के लिए मसाज करें बिल्कुल जी हमेशा से ऐसे ही आपको करना चाहिए और मसाज का भी एक ख़ास तरीक़ा होता है ये नहीं कि आपने अपनी सारी स्किन को जो है वो डैमेज कर लेना है और इनका मज़ीद कहना यह है कि आप जो है वो थोड़ी थोड़ी देर बाद अपने हाथों को गीला करके मसाज करती रहें उसके बाद जो है पंद्रह मिनट के बाद अपना स्किन जो है वो आपने वॉश कर लेनी है तो नरम मुलायम सफ़ेद व खूबसूरत स्किन आपके सामने होगी हमेशा की तरह ख़ूबसूरत पुरकश नज़र आने के लिए ज़रूरी है कि एक हफ़्ता में एक दफ़ा ये अर्जेंट फेशल लाजमी यूज़ किया जाए साथ साथ इनका कहना यह है कि ये हर तरह की स्किन के लिए मौजूद है अर्जेंट फेशियल का रिजल्ट बढ़ाने के लिए फेशियल को बायोकॉस अर्जेंट फेशियल बूस्टर के साथ आप इस्तेमाल करें तो घर में तो आपके पास बूस्टर नहीं होगा तो आपको एक जो है वो वाइटिंग कैप्सूल आप इसके अंदर जो है वो मिक्स कर सकती हैं तो आप इस तरह से इसे यूज़ कर लीजिएगा अब हम इसको यहाँ पे करते हैं ओपन और अंदर से आपको साशा दिखाती हूँ वैसे तो अमूमन पार्लर वाली क्या करती हैं कि ये जो है साशेस वग़ैरह रख लेती हैं और ये जो है ये फेंक देती हैं तो आपको फिर पता नहीं चलता कि उन्होंने कौन सा जो है वो प्रोडक्ट जो है वो यूज़ किया है तो मैं अक्सर देखती रहती हूँ कि वो इसी तरह की प्रोडक्ट जो है वो किसी न किसी चीज़ के अंदर डाल लेती हैं और फिर वहाँ से आपको प्लाई करती हैं तो काफ़ी जो है वो उनको भी बचत हो जाती है तो इसकी प्राइस जो है वो फिफ्टी से हंड्रेड तक आपको मिल जाएगा छोटा पैक जो है वो फिफ्टी का मिलता है और थोड़ा सा इससे जो बड़ा होता है वो हंड्रेड का मिलता है तो चले हम यहाँ से इसको थोड़ा सा कट कर लेते हैं बाकी तो सारा कुछ मैंने आपको बता दिया अच्छा इसकी एक्सपायरी मैंने आपके साथ शेयर नहीं की आप चेक कर सकती हैं इस पे एक्सपायरी डेट जो है वो लिखी है तो काइंडली आप ये चीज़ लाजमी देखा करें क्योंकि स्किन जो है वो Uh, काफ़ी मतलब बंदा खूबसूरत रहे तो अच्छा लगता है और स्किन जो है वो काफ़ी कीमती चीज़ है सो तो आप जो है ये लाजमी देखा करें अब यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा ओपन करके तो आपको दिखा देती हूँ ज़ाहिर है मैं अप्लाई तो नहीं कर सकती अभी लेकिन मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ सीज़र लें ये मैंने सीज़र जो है वो स्पेशल रखी हुई है इसी काम के लिए और सीज़र लें और साथ साथ जी ये आप जो है वो अभी देखिएगा किस फॉर्म में ये होता है अंदर से तो आप चेक कीजिएगा तो ये देखें कुछ इस तरह से होगा ये आप चेक कर सकती हैं तो मैं इसको लगा के भी दिखाती हूँ और साथ साथ जी आ, अगर आप देखें तो ये बिल्कुल स्क्रब जैसा होगा ये देखिए बिल्कुल जैसे स्क्रब होता है हमारा उसी तरह से ये होगा और बिल्कुल इसके अंदर जो है वो दाने दाने होते हैं तो रियल तो पहचान ही इसकी यही है कि इसके अंदर जो है वो छोटे छोटे डॉट्स होते हैं दाने दाने तो फिर जब आप अप्लाई करती हैं और अपनी स्किन पे इसको जो है वो अच्छे से स्प्रेड कर लेती हैं तो वो जो दाने दाने होते हैं वो बहुत अच्छा असर दिखाते हैं आपकी स्किन पे तो आप जो है वो इसको जब यूज़ करेंगी तो आपको पता चलेगा कि कितना अच्छा सा ये जो है वो असर लेके आता है सो आई होप सो आज की छोटी सी वीडियो भी आपको बहुत अच्छी लगी होगी आपने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया होगा आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आज हमने रिव्यू किया था बायो का अर्जेंट फेशियल का तो आप इसका बड़ा पैक भी ले सकती हैं छोटा भी ले सकती हैं ये आपकी चॉइस पे है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप जो है वो इसे लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ साथ अच्छा सा जो है वो कमेंट्स शेयर कीजिए मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपकी दुआओं की मुंतज़िर मुझे कहते हैं मोना फातमा और इंशाल्लाह किसी और प्रोडक्ट के साथ आपके साथ मिलूँगी तो मुझे दीजिए अभी इजाज़त अल्लाह हाफि